एक बार की बात है, एक छोटे से गांव में एक बिल्ली और एक कुत्ता रहते थे। बिल्ली का नाम मिमी और कुत्ते का नाम टॉमी था। दोनों पड़ोसी थे, लेकिन उनमें हमेशा लड़ाई झगड़े होते रहते थे। मिमी को टॉमी की भौंकने की आदत बिल्कुल पसंद नहीं थी और टॉमी को मिमी की चालाकी और शरारतें बिल्कुल भाई नहीं थीं। एक दिन गांव में एक बड़ा तूफान आया। बारिश इतनी तेज हो रही थी कि सबको डर लगने लगा। मिमी का घर पानी से भर गया और वह बाहर निकलने का रास्ता ढूंढने लगी। टॉमी ने देखा कि मिमी मुसीबत में है। उसने सोचा, चाहे हम दोस्त नहीं हैं, लेकिन आज मुझे उसकी मदद करनी चाहिए। टॉमी ने मिमी को अपनी पीठ पर बैठाया और उसे सुरक्षित जगह पर ले गया। मिमी ने महसूस किया कि टॉमी उसकी मदद करने के लिए आगे आया है। उसने कहा, धन्यवाद टॉमी, तुमने आज मेरी जान बचाई। टॉमी ने मुस्कुराते हुए कहा, कोई बात नहीं मिमी, मुसीबत के समय हमें एक दूसरे का साथ देना चाहिए। उस दिन के बाद मिमी और टॉमी अच्छे दोस्त बन गए। उन्होंने सीखा कि चाहे उनकी आदतें अलग हों, लेकिन मुश्किल समय में एक दूसरे का साथ देना जरूरी है। और इस तरह वे हमेशा के लिए दोस्त बन गए। एक घने जंगल के किनारे एक छोटी सी झोपड़ी में बिल्ली मिमी और खरगोश चंदू साथ रहते थे। दोनों अच्छे दोस्त थे, लेकिन चंदू को रहस्यमयी चीजों में बहुत दिलचस्पी थी। एक दिन चंदू ने मिमी को जंगल के अंदर एक पुराने सूखे पेड़ के पास ले जाकर कहा, यह पेड़ बहुत रहस्यमय है। कहते हैं कि इसकी जड़ों में एक शक्ति छुपी है। मिमी ने उसे मनाने की कोशिश की, लेकिन चंदू जिद्दी था। रात होते ही चंदू ने मिमी को फिर से पेड़ के पास ले जाने के लिए मजबूर किया। अचानक पेड़ की जड़ों से एक साया निकला और चंदू को अपनी ओर खींचने लगा। मिमी ने उसे बचाने की कोशिश की, लेकिन वह असहाय थी। चंदू गायब हो गया और पेड़ से एक डरावनी हंसी गूंजी। मिमी डर के मारे वहां से भाग गई। अगले दिन मिमी ने साहस जुटाया और वापस पेड़ के पास गई। वहां उसने देखा कि चंदू का एक पुतला पेड़ की डाली पर लटका हुआ है। उसकी आंखें खुली थीं और मुस्कान उसके चेहरे पर जमी हुई थी। मिमी की रूह कांप गई। उसने महसूस किया कि पेड़ की जड़ों में कोई बुरी शक्ति है जो जीवित प्राणियों को अपना शिकार बनाती है। वह वहां से भाग गई और कभी वापस नहीं लौटी। कहते हैं कि आज भी उस पेड़ के आसपास चंदू की हंसी सुनाई देती है और कोई भी उस जगह के पास जाने की हिम्मत नहीं करता।